मैं डॉक्टर एल के भार्गव, रिटायर्ड एडिशनल डायरेक्टर, मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान, इस समय पन्ना विहार, न्यू गोपालपुरा, उदयपुर में निवास कर रहा हूँ। मैंने मेरे घर पे बोरिंग करा रखा है, जिसमें पानी की अत्यधिक कमी रहती थी और पानी में खारापन भी था। इसे ध्यान में रखते हुए मैंने डॉक्टर पी.सी. जैन से संपर्क किया और उनकी प्रेरणा से वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम अपने घर में लगवाया और उसका सारा छत का पानी उसके सिस्टम के रास्ते से मेरी बोरिंग में जाने लगा। इस साल अच्छी बरसात भी हुई और इसके कारण काफ़ी मात्रा में पानी मेरे बोरिंग को मिला और उसके अंदर काफ़ी अच्छा पानी का संग्रहण हुआ और साथ ही खारापन में काफ़ी कमी आई। यह एक अत्यंत ही अच्छा कार्य है और मैं समझता हूँ इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भाग लेना चाहिए ताकि पानी की कमी ना रहे, अच्छा पानी मिलता रहे। और कभी यदि पानी की कमी, बरसात की कमी के कारण पानी के शहर में या कहीं कमी पड़े तो उसमें हमें भी फ़ायदा हो मिलता रहे। धन्यवाद।